आज हम इस सोच में जी रहे हैं कि मैं उससे बेहतर हूँ, मैं इससे बेहतर हूँ। तो माय ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, दुनिया का सबसे पहला गुनाह यही था। जब आदम अलैहिस्सलाम को बनाया गया तो शैतान ने सबसे पहला वर्ड यही कहा था कि मैं उससे बेहतर हूँ। इस गुरूर ने उसकी सारी नेकियों को बर्बाद कर दिया। तो दुनिया में जलन हसद करना हमारा मकसद नहीं है। अल्लाह की इबादत करना मकसद है और उस पर ईमान लाना हमारा मेन